तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास जो है हीरो पैशन प्रो का जो है 2 सॉकर है पीछे का। तो फ्रेंड्स, आपको सॉकर पीछे का कब चेंज करना है इस बाइक का, जब आपको जर्किंग में बाइक आप जब चलाते हैं तो पीछे से बहुत ज़्यादा खटर खटर का साउंड आएगा और बहुत ज़्यादा जो है समझिए कि ऊपर नीचे करेगा गाड़ी, तभी इसका जो सॉकर समझिए कि पीछे का सॉकर ख़राब हो गया है। तो चलिए इस सॉकर को साइड में रखते हैं, उसके बाद में आपको इस सॉकर दिखाते हैं, उसका प्राइस दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हीरो का ये रहा, देखिए इसका पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। तो देखिए इसका प्राइस आपको वीडियो में दिख रहा होगा। तो फ्रेंड्स चलिए अब इसको हम ओपन करते हैं। तो देखिए ये रहा इसका न्यू सॉकर, देख सकते हैं, एक ये रहा, उसके बाद दूसरा आपको दिखा दें। देखिए ये रहा दोनों सॉकर, तो इसको फिट कर देना। तो फ्रेंड फाइनली ये जो पीछे से बगलिंग का पीछे से जो आवाज़ आएगा वो ख़त्म हो जाएगा और ये नया जैसे काम करेगा।